समझ गए होंगे हम स्वामी जी की बात कर रहे हैं, तो कैसे निकालेंगे। उनकी एक फेवरेट गायकी है, कौन सी। और एक बिटिया भोली भाली, और सखियन में चंद्रोबियारी, और सखियन में चंद्रोबियारी, गजब भावारी सुनो सरदारी। अरे एक बिटिया भोली भाली, और सखियन में चंद्रोबियारी। इस तरीके से भी आप लोग गा सकते हैं। और स्वामी जी कैसे गाते हैं ज्यादातर। हम इसे निकालेंगे, ठीक है। इस वाले से बताते हैं, ठीक है। ये वाला दबेगा, पता नहीं क्या हो गया, इसमें बंद हो गया। यहाँ से भी देख लीजिए, अभी हमने गाया यहाँ से, तो यहाँ से भी बता रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो शेयर करें, कमेंट करें, हमें बताएं वीडियो कैसा लगा। बहुत बहुत धन्यवाद।